फ्री फायर के पुराने दिन। भाई ये यूट्यूबर्स इतना अच्छा गेम कैसे खेल लेते हैं यार? उनके पास अच्छा डिवाइस रहता है भाई, गेम तो अच्छा खेलेंगे ना। भाई गेम खेलने के लिए अच्छा डिवाइस नहीं, अच्छा स्किल होना चाहिए। पर भाई तेरे पास तो दोनों नहीं है। भाई तेरे को तो सब पता है, लगता है तू अखंड प्रो है। मैं तो भाई इतना बड़ा नुबड़ा हूँ कि ग्लूअल लगाने भूल जाता हूँ। मतलब हम दोनों नुबड़े हैं। आजा चल जीप में घूमते हैं। ठीक है चल। पर भाई यूट्यूब पे तू कौन कौन से प्लेयर्स का गेम प्ले देखता है? मैं तो भाई सुदीप सरकार, राकेश 007, राई स्टार, एसके सबीर बॉस, नहीं मालूम। हाँ मैं भी देखता हूँ, बहुत ओपी खेलते हैं ये लोग। अगर मैं इनके जैसा गेम खेल पाता ना तो सब टाइम हीरोइक पुश करता और ऐसा शो अप करता कि सब मुझे देख के बोलते ओ भाई ये क्या है। भाई तू ट्रेनिंग ग्राउंड खेल, प्रो बन जाएगा। खुद नुबड़ा है, मुझे ज्ञान दे रहा है। बहुत बातें हो गई, चल अब गेम भी खेल लेते हैं। हाँ भाई क्लासिक स्टार्ट करूँ क्या? ग्लाइडर लेके उड़ेंगे फिर फैक्ट्री के ऊपर जाएंगे। ठीक